मैंने नई स्कॉर्पियो ली है और मैं अपने फ्रेंड्स को जाके जब दिखाता हूँ तो वो बोलते हैं इससे अच्छा तू फॉर्च्यूनर ले लेता हूँ। तो फिर मैं जाके फॉर्च्यूनर लेता हूँ और जब अपनी फॉर्च्यूनर अपने फ्रेंड्स को दिखाता हूँ तो वो बोलते हैं भाई जब इतने पैसे लगाई हैं तो थार ले लेता, ऑफ रोडिंग करने में मजे ही अलग है। तो फिर मैं थार के शोरूम जाके थार भी खरीद लेता हूँ और फिर जब मैं अपनी गर्लफ्रेंड को दिखाता हूँ तो भाई वो बोलती है जब इतने पैसे इस गाड़ी पे लगाई हैं तो इससे अच्छा लैम्बोर्गिनी ले लेते, वो तो अच्छी गाड़ी है। तो फिर मैं लैम्बोर्गिनी लेने के लिए लैम्बोर्गिनी के शोरूम पे भी चला जाता हूँ और फिर जब मैं अपनी मम्मी को